हिचकी यानी हिक हिक क्यों होती है, कभी सोचा है? हिचकी तब आती है जब हमारी डायफ्राम मसल थोड़ा कंफ्यूज हो जाती है। ये मसल लंग्स के नीचे होती है और सांस लेने में मदद करती है। जब ये अचानक से टाइटन हो जाती है, हम जोर से सांस लेते हैं और वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाता है। तब निकलती है वो हिक वाली आवाज। यह सब तब होता है जब जल्दी जल्दी खाना खा लेते हो, ठंडा या फिजी ड्रिंक पी लेते हो, स्पाइसी फूड या ज्यादा एक्साइटमेंट हो जाए। पर टेंशन मत लो, हिचकी यूजुअली खुद ही कुछ देर में चली जाती है। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें।